हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, होप यू आर इन गुड हेल्थ। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज केके मुखर्जी। सी, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट। दिस सब्जेक्ट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट इन दैट रेस्पेक्ट दैट इट विल बी यूजफुल फॉर योर 11th क्लास एज वेल एज योर 12th क्लास। द टॉपिक इज दैट सॉल्यूशंस, reaction in solutions. See, majority of the reaction occurs in your solution stage, that is in a liquid stage, right? So it is very much essential for us to know the amount of the substance present in that solution, right? And that is you understand that is basically a concentration. How do we want to express those concentration while we are making results out of these reactions, right? So what is solution? Let us understand. As you already know, solution is the mixture, is basically the mixture of two or more components which do not react with each other. Another thing of the solution is your the components. If there is a components, two components, we will say this is the binary solutions. And in the binary solution, the two components which is having the higher amount, it is called the solvent, and which is having the lower amount, it is called the solute. And we will always remember these two terms, solute and solvent. That is a part and parcel of your solution. And what is concentration? Concentration is the amount of the solute present in the given amount of solvent or your solution. Now, if we see the concentration term of the solution, when the amount of solute present in the solution, you will find that can be broadly classified into two ways. That is, one is your weight base. Suppose concentration of solution, right? Concentration is mein do hai. One is your weight base hai. Weight base jisme only aapko solution ka jo solute and solvent ka only weight ka baat kiya jayega. Weight based. Weight based mein kya kya aata hai? Jaise aata hai aapko ppm आएगा, पार्ट्स पर मिलियन आएगा, उसके बाद क्या आएगा ना, परसेंटेज मास आएगा, उसके बाद क्या आएगा, मोलालिटी आएगा एंड मोल फ्रैक्शन, उसके बाद क्या आएगा ना, मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन है, मोल फ्रैक्शन, ठीक है। अनदर पार्ट क्या है ना, दैट इज द वॉल्यूम बेस्ड, जिसमें ऑनली वॉल्यूम का बात होगा, वा मिक्स भी हो सकता है, वॉल्यूम वेट दोनों ही हो सकता है। जैसे आपको परसेंटेज वॉल्यूम हो गया, ठीक है, उसके बाद क्या हो गया, वेट बाय वॉल्यूम परसेंटेज हो गया, ठीक है। उसके बाद दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, वो हो गया आपको मोलारिटी एंड लास्ट इज योर नॉर्मलिटी। So all those जो term है, that is a concentration term, we will going to discuss in detail, right? In this video we will discuss the theoretical part, and next video we will go for the calculation part, right? So we are now going to discuss one by one all the concentration terms, okay? Now first we are going to discuss that is the mass percentage. What is mass percentage? Mass percentage is the defined as the solute present in 1000 gram of the solution in gram. Solute means one component. One component is present in the 1000 gram of the solution. 1000 gram of the solution is called the mass percentage. Okay? तो मास परसेंटेज, हाउ कैन वी राइट दिस मास परसेंटेज? मास परसेंटेज यू कैन राइट, सपोज देयर इज अ टू कंपोनेंट, कंपोनेंट ए एंड कंपोनेंट बी, एंड कंपोनेंट
A having the mass of WA and component B having the mass of WB, then we can say, write this mass percentage as percentage A percentage. A को हमने express करना चाहते हैं इसको mass percentage. तो कैसे करेंगे? ना WA plus WA plus WB into 100. Okay? Suppose example है 10% initial solution. What we mean? It means that 100 gram of the solution will contain the 10 gram. Right? So this is the mass percentage. Now we are going to calculate, going to understand the volume percentage. Volume percentage kya hai? Now it is, volume percentage kya hai? Now when we express the volume of one component in milliliter, in 100 milliliter of the solution. Right? Suppose one component having the solution, volume in the solution is VA and other component VB. Then how do you express this? Volume percentage? A percentage, this is mass percentage. Volume percentage of A. Okay? That we can easily express VA by VA plus VB into 100. Okay, this is volume percentage. Example, 10% ethyl alcohol solution, suppose. Means the 10 millimeter of the ethyl alcohol present in 100 milliliter of the solution. Okay, now we are going to understand the weight volume percentage. Weight volume percentage is mean, it is defined as the amount of the solute in gram present in 100 milliliter of the solution. Right? Suppose amount of the solute or component is WA. Then we can say the weight and volume percentage, weight volume percentage of A is defined by WA in gram. Okay, all are in gram. WA in gram divided by volume in milliliter into 100. So weight volume percentage is clear, very simple. Now we are going to calculate the ppm, parts per milliliter. Yeah, is your concentration term hai, normally kya hota hai, jab jo solute parts, solute bahut hi kam portion mein, bahut hi kam amount mein hota hai, at the time we will use this parts per million. This is called parts per million, matlab million ग्राम ऑफ द सॉल्यूशन में कितना ग्राम आपको सॉल्यूट है. ठीक है, तो इसको कैसे हमने करेंगे ना, पार्ट्स पर मिलियन इज गिवन बाय, सपोज दिस विल बी सॉल्यूट मास इन ग्राम, ओके, डिवाइडेड बाय सॉल्यूशन मास इन ग्राम इंटू 10^6. 10^6 मतलब क्या है ना, ये हो गया आपका मिलियन, मिलियन ग्राम. ओके, वेरी इंटरेस्टिंग. नाउ वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग अनदर, दैट इज द मोलारिटी. आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड एंड यू शुड राइट इट डाउन. इफ यू डू नॉट, यू कैन टेक द किंग शॉट. ओके, नाउ we are going to understand what is called the molality. Molarity. There are two terms, molality and molarity. Now we are going to discuss the molarity. Molarity kya matlab kya hai? Molarity means the number, molarity. Isko aap express karte hain capital M se. Theek hai? What did we mean by the molarity? Molarity means the number of moles of the solute present in the 1 liter of the solution. 1 liter of the solution. So we can write this molarity like this way. The number of moles of solute. Okay, the solute. Numbers, moles of solute divided by volume of solution in liter. ठीक है, इसको और भी हम एक चीज लिख सकते हैं,
नंबर ऑफ मोल्स को हमने थोड़ा एक्सप्रेस कर सकते दूसरी टर्म पे, ऐसे हम जानते मास ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट। ठीक है, ये हो गया क्या है, नंबर ऑफ मोल्स हो गया। दिस टर्म इज नंबर ऑफ मोल्स इनटू, हमने इसको वॉल्यूम को हर टाइप लीटर तो मिलेगा नहीं, हमको वॉल्यूम इनटू वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन इन सेंटीमीटर क्यूब व मिलीलीटर क्यूब इनटू थाउजेंड क्यूब किया है ना, इसको लीटर में हमने कन्वर्ट कर दिया। तो ये कभी हैंडी हो जाएगा आपके लिए जब अपने एग्जाम्पल को न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे। मास ऑफ द सॉल्यूट इन ग्राम, ऑलवेज इन ग्राम, दिस इज इन ग्राम। ठीक है, दिस इज द मोलारिटी सब, एंड द यूनिट ऑफ द मोलारिटी यूनिट यू विल फाइंड दैट इज यू विल बी नंबर ऑफ मोल्स, इस विल बी मोल्स पर लीटर। इसको क्या है ना, टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ये टेम्परेचर से डिपेंड होता है, टेम्परेचर बढ़ाएगा तो मोलारिटी आपको बढ़ क्या होगा, घट जाएगा, टेम्परेचर कम होगा मोलारिटी आपको बढ़ जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ठीक है, वह कॉन्सेंट्रेशन से इनवर्सली प्रोपोर्शनल, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा तो आपको मोलारिटी बढ़ेगा, डिल्यूट होगा तो कम हो जाएगा। ओके, सो दिस इज द मोलारिटी टर्म। देन वी आर गोइंग टू डिस्कस अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज योर नॉर्मलिटी। नॉर्मलिटी क्या है ना, नॉर्मलिटी को हम एक्सप्रेस कैसे करते हैं, नॉर्मलिटी इट इज एम, ए क्या है, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट, ग्राम इक्विवेलेंट, ठीक है, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर, वॉल्यूम सॉल्यूशन इन लीटर, दिस इज कॉल्ड द नॉर्मलिटी। अगर नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट क्या है, इसको हम लिख सकते हैं से जे मास ऑफ सॉल्यूट इन ग्राम डिवाइडेड बाय इक्विवेलेंट मास इनटू 1000 इनटू वॉल्यूम ऑफ द सॉल्यूशन इन मिलीलीटर। नया टर्म आ गया आपको सामने, एक इक्विवेलेंट मास क्या है, व्हाट इज इक्विवेलेंट मास, इक्विवेलेंट मास क्या है ना, इक्विवेलेंट मास और कुछ नहीं है, सिंपल इक्विवेलेंट मास क्या है ना, मॉलिक्यूलर वेट डिवाइडेड बाय एक्स, यहाँ पे एक्स क्या है ना, एक्स सबसे वैलेंसी टर्म। ठीक है, इसका क्या है, जैसे जो एसिड है उसके लिए होता क्या है, बेसिसिटी है, एसिड है कितना आयनाइजेबल, एच प्लस आयन है, बेस है उसके लिए हुए कितना ओएच माइनस है, जो सॉल्ट है उसके लिए क्या होगा ना, पॉजिटिव आयन कितना है, टोटल पॉजिटिव आयन इन द योर पॉजिटिव, जो मेटल्स है मेटल कौन, जो पॉजिटिव आयन है, तो वो कैलकुलेट करके आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, आई थिंक दिस इज क्लियर। इक्विवेलेंट मास कैसे कैलकुलेट किया जाता है ना, मॉलिक्यूलर वेट डिवाइड बाय एक्स, एक्स इक्वल टू जैसे वैलेंसी टर्म, जैसे H2SO4 है, इसको एक्स क्या होगा, दो होगा, HCl क्या होगा, इसको क्या होगा, एक होगा, भाई NOH है, इसको क्या होगा, इसको नंबर ऑफ OH कितना होगा, इसको एक्स कितना होगा, एक होगा, CHOH2 इसको एक्स क्या होगा, टू होगा। ठीक है, इस टाइप का चीज है। ओके, नाउ वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड अनदर दिस वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज योर मोलारिटी। मोलारिटी एंड मोलारिटी, ठीक है, दोनों सुनने में एक है लेकिन कंप्लीटली अलग है, दैट विल नाउ अंडरस्टैंड व्हाट डू यू मीन बाय मोलारिटी। ना मोलारिटी इज नंबर ऑफ मोल्स, मोलारिटी इसको एक्सप्रेस कैसे करते हैं, स्मॉल एम से करते हैं, इसको क्या बोलते हैं, डेफिनेशन क्या है, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट बाय क्या है, इसमें नंबर ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय आपको मास ऑफ सॉल्वेंट इन किलो। ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट बाय मास ऑफ सॉल्वेंट इन किलो।
तो इसको और भी हम लिख सकते हैं, नंबर ऑफ मोल्स को कैसे लिख सकते हैं, द मास ऑफ सॉल्यूट, मास ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट। ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स कैसे लिख सकते हैं, मॉलिक्यूलर वेट और मॉलिक्यूलर मास इंटू 1000 हमने ले लिया, डिवाइडेड बाय मास ऑफ सॉल्यूट इन सॉल्वेंट, सॉल्वेंट इन ग्राम। इसमें क्या डिफरेंस क्या हुआ ना मोरालिटी के साथ, यहां पे जो सॉल्वेंट को मास ले लिया हमने, वहां पे सॉल्यूशन का वॉल्यूम था, दैट इज द डिफरेंट। सपोज मोरालिटी मतलब क्या है, सपोज हम बोलते हैं 0.2 मोरालिटी ऑफ द ग्लूकोज, 0.2 मोरालिटी ग्लूकोज का मतलब क्या है ना, 1000 ग्राम ऑफ द सॉल्वेंट में, 1000 ग्राम ऑफ द सॉल्वेंट में आपको 0.2 ग्राम आपको 0.2 मोल्स ऑफ आपको ग्लूकोज है, देन यू विल कॉल द मोरालिटी। ओके, आई थिंक इट इज अंडरस्टूड। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अनदर थिंग, दैट इज योर मोल फ्रैक्शन। मोल फ्रैक्शन को हम इस करेंगे, मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन क्या है, मोल फ्रैक्शन दैट इज एक्स ये कहा जाता है, मोल फ्रैक्शन क्या है, जो इट इज एक्सप्रेस एट द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ वन कॉम्पोनेंट प्रेजेंट इन रिलेशन टू द टोटल मोल्स ऑफ द सॉल्यूशन। टोटल मोल्स ऑफ सॉल्यूशन कौन सा होगा ना, सॉल्वेंट का कितना मोल है, सॉल्यूशन का, सॉल्वेंट एंड सॉल्यूट का कितना मोल है, दोनों मिलके टोटल मोल्स होगा, उसका परसेंटेज में उसका रेशियो इज होचे मोल फ्रैक्शन। ठीक है, सपोज दो कंपोनेंट आपको है, कंपोनेंट ए है, इसको मान लीजिए मोल है, सपोज एन ए है, ठीक है, एक और है कि कंपोनेंट बी है, उसको मोल है एन बी है। ठीक है, तो टोटल मोल वगैरह कितना हो गया, टोटल मोल हमको आ गया दैट इज एन ए प्लस एन बी। तो मोल फ्रैक्शन क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए दैट इज द एन ए बाय एन ए प्लस एन बी। मोल फ्रैक्शन ऑफ बी कितना हो गया, बी हो गया एन ए बी बाय एन ए प्लस एन बी। अगर दोनों को अगर मोल फ्रैक्शन को हम जोड़ देंगे, देखो ये क्या हो जाएगा, एन ए प्लस एन बी प्लस एन बी बाय एन ए प्लस एन बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक वन हो जाएगा। ठीक है, तो मोल फ्रैक्शन क्या है, इट्स बेसिकली द रेशियो, रेशियो ऑफ द वन मोल टू द टोटल मोल, राइट, एंड दिस व्हेन वी सम दिस मोल फ्रैक्शन इट विल बी गोइंग टू बी द वन। तो व्हाट इज द, टेक वन एग्जांपल ऑफ द मोल फ्रैक्शन, इट विल मच मोर क्लियर टू यू व्हाट इज दैट, लेट अस अंडरस्टैंड। सपोज यू हैव इथाइल अल्कोहल सॉल्यूशन, राइट, you have ethyl alcohol solution, in that ethyl alcohol solution you will have suppose number of moles of ethyl alcohol, number of moles of ethyl alcohol, ethyl alcohol, alcohol is 4 है। ठीक है, number of moles of water का कितना हो जाएगा, water मान लीजिए 6 है। टोटल मोल कितना हो जाएगा, जब कैलकुलेशन करेंगे ऐसे करेंगे तो आपको बहुत आसान हो, टोटल मोल कितना हो गया 10 हो गया। थरे मोल फ्रैक्शन कितना हो जाएगा इथाइल अल्कोहल का, मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल, मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइल अल्कोहल कितना हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन इथाइल अल्कोहल हो जाएगा, ए हो जाएगा आपको कितना हो जाएगा 4 10.4 हो गया। ठीक है, मोल फ्रैक्शन ऑफ आपको वाटर का कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा आपको 6 by 10.6, दोनों को मिला दो यह हो जाएगा 1। ठीक है, दिस इज ऑल दिस, एंड नाउ वी आर गोइंग टू वन थिंग, देयर इज अ रिलेशंस विथ द नॉर्मलिटी मोरालिटी, एंड सपोज व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन द नॉर्मलिटी एंड मोरालिटी, लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट इज रिलेशन, रिलेशन बिटवीन नॉर्मलिटी एंड मोरालिटी इज गिवेन बाय नॉर्मलिटी इंटू, बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, नॉर्मलिटी इंटू इक्विवेलेंट मास, इक्विवेलेंट मास इज इक्वल टू मोरा
मोरालिटी, मोरालिटी इंटू मॉलिकुलर मास, ठीक है। और एक इक्वेशन आपको बहुत कम पे आएगा, वो है आपको m1 v1 is equal to m2 v2 and another n1 v1 is equal to n2 v2। और एक रिलेशन कहां पे आएगा, एक काफी अच्छा रिलेशन है, ठीक है। और एक रिलेशन आपको कहां पे आया, ये दोनों जो रिलेशन है उसको सारा एक्सप्लेन करते हैं। वो क्या है, ये है मान लीजिए एक आपको सॉल्यूशन दिया गया है जो m1 v1 का सॉल्यूशन है, ठीक है। उस सॉल्यूशन में हमने क्या किया है ना, डाइल्यूट कर दिया उसको, डाइल्यूट करने के बाद उसको फाइनल वॉल्यूम हो गया v2, ठीक है। तो फाइनल जो आपको मोलारिटी हो गया, मोलारिटी हो गया उसका, मोलारिटी हो गया m2, तो हमने ये रिलेशन को होल्ड कर सकते हैं एंड सिमिलरली नॉर्मलिटी के लिए भी होल्ड कर सकते हैं। उस बाद देखो आपको दो सॉल्यूशन दिया गया है सपोज, ठीक है, m1 और v1, मोलारिटी एंड वॉल्यूम, और एक सॉल्यूशन दिया गया है m2 v2। तो इसको हम मिलाएंगे तो उस टाइम पे इसको सपोज जो मिक्स कर दिया हमने दोनों सॉल्यूशन को, उस टाइम पे जो मोरालिटी हुआ एम आया, तो उसको कैसे करेंगे, ये होगा एम वन प्लस बी वन प्लस एम टू प्लस बी टू डिवाइड बाई एम वन प्लस एम टू, ठीक है। यही है, ये सारे रिलेशंस काम पे आएंगे। हम नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें ये डिस्कस करेंगे जे इसको न्यूमेरिकल्स कैसे कैसे आता है, टाइपिकल न्यूमेरिकल 10-15 न्यूमेरिकल करेंगे, करने के बाद आपको और भी क्लियरिटी हो जाएगा। कंक्लूडिंग दिस, थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड ऑल द बेस्ट एंड बी बेस्ट।